रहे न रहे हम महका करेंगे, बनके कली बनके सबा बागे वफा में रहे न रहे हम। हाय, मैं हूँ अदिति और आप देख रहे हैं ट्रैवल विद अदिति। वैसे तो मैं एक ट्रेन्ड MBBS डॉक्टर हूँ, इंडियन रेलवेज की ऑफिसर हूँ, पर अभी मैं हूँ एक ट्रैवलर जो हवाओं के साथ बहना चाहती है, बहते झरने और नदियों में डूब जाना चाहती है, जो अपना प्रोफेशन, करियर, डिग्री, ईगो सब कुछ भूलकर बस अभी इस पल में जीना चाहती है। नशा हो जाएगा, नशा। इस बार मैं आपको लेकर आई हूँ छत्तीसगढ़ स्टेट के ब्यूटीफुल लैंड बस्तर, जिसका नाम आपने शायद टीवी न्यूज़ में नक्सलिज्म और पॉवर्टी के कंटेक्स्ट में सुना होगा, पर ये बस्तर की पूरी कहानी नहीं है। मैं आपको दिखाना चाहती हूँ बस्तर मेरी नज़रों से, वो बस्तर जो प्रिस्टीन नेचुरल ब्यूटी से भरा हुआ है, कलरफुल वाइब्रेंट ट्राइबल लाइफ से सराबोर है और उस एहसास को स्ट्रॉन्ग करता है कि हम प्रकृति से अलग नहीं हैं, बल्कि उसके एक हिस्से ही हैं। रायपुर से चलकर कल मैं पहुंची थी चित्रकूट वाटरफॉल्स और डे 2 की परफेक्ट मॉर्निंग यहाँ स्पेंड करने के बाद अब मैं आपको ले चलती हूँ एक यूनिक एडवेंचर पे, केविंग ट्रिप टू कुटुमसर केव्स इन कांगेर वैली नेशनल पार्क। कांगेर वैली नेशनल पार्क के मेन एंट्रेंस गेट पे आपको एक जंगल सफारी बुक करनी पड़ती है थ्रू फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, जिसके साथ आपको मिलता है लोकल गाइड जो आपको कुटुमसर केव्स तक लेके जाता है, और कुटुमसर केव्स तक का रास्ता गुजरता है कांगेर वैली नेशनल पार्क के डेंस फॉरेस्ट से होकर। कुटुमसर केव्स आर एक्चुअली सिचुएटेड एट अ डेप्थ ऑफ 70 feet from the ground and are 330 meter in length. Can you imagine? 70 feet depth और वहाँ तक का पहुँचने का बहुत ही नैरो सा रास्ता, बिल्कुल भी सनरेज वहाँ पहुँच नहीं पाती हैं, एंड 330 meters ये लॉन्ग केव पूरी पिच डार्क है। कंप्लीट डार्कनेस में गाइड के हेड गियर और सोलर लैंटर्न की मदद से आप इस केव को एक्सप्लोर करते हैं। ट्रस्ट मी, इट मेक्स इट एन एक्सिलरेटिंग एक्सपीरियंस। कुटुमसर केव्स एक्चुअली प्री हिस्टोरिक टाइम्स में इनहेबिटेड थी एंड 1951 में इनकी डिस्कवरी हुई बाय शंकर तिवारी जी, एंड आफ्टर दैट कुटुमसर केव्स आर द मोस्ट स्टडीड एंड एक्सप्लोर्ड केव्स ऑफ होल इंडिया। कुटुमसर केव्स में आपको एक यूनिक स्पीशीज ऑफ फिश भी मिलती है विच इज़ कम्प्लीटली ब्लाइंड, एंड पूरी कंट्री में ये स्पीशीज सिर्फ कुटुमसर केव्स में मिलती है। और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये केव्स इतनी पिच डार्क हैं कि विद एवोल्यूशन द स्पीशीज लॉस्ट इट्स विजन। इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग, इजंट इट? आई डोंट थिंक कि इतना लंबा कोई भी केव में आप जा सकते हैं, एंड एट द एंड बहुत ही प्यारा सा शिवलिंग है यहाँ पे, जैसे अमरनाथ गुफा में होता है वैसा ही एक्सपीरियंस है यहाँ पे, बहुत ही अमेजिंग सा। एंड 75 feet नीचे हैं हम एंड 330 meters लॉन्ग, एंड हम एंड में पहुँच चुके हैं। One last tip, you need to be very careful while exploring the cave. लाइट को देखते हुए धीरे धीरे आगे बढ़िए, क्योंकि लौटते समय वापस we found a snake in our way. My next destination is another magnificent waterfall on river Kanger known as Tiratgarh Waterfalls. It is also inside Kanger Valley National Park. Those stages
और मल्टीपल लेयर्स में गिरता तीरथगढ़ वाटरफॉल का मिल्की वाइट पानी अलग ही मिस्टिक एक्सपीरियंस कराता है, मानो जैसे आपका सोल क्लिंस कर रहा हो। ऑक्टोविवो पाज ने कहा है, पानी की कलकल की आवाज अभी तक लिखी गई सारी कविताओं से ज्यादा मधुर है। I could not agree more. She listened to the water, which to her was not just water. It was the voice of life, voice of being, and voice of perpetual beginning. I just love water. मुझे नदियों, झरने, ओशन के बहते पानी की आवाज़ मानो पार्टी इनविटेशन लगती है। Best travel advice I can give you is whenever you get chance, let the water touch you. Feel it, play with it. Let it wash all your worries. Water can certainly do that. इसके बाद मैं अब आपको दिखाती हूँ बस्तर की ट्राइबल लाइफ का एक बहुत अनूठा रंग, बस्तर का ट्राइबल हाट, जो वीक के हर दिन किसी ना किसी गांव में होता है। संडे को हो रहा था पैमेला गांव में। A tribal heart is not a place for buying and selling for tribals, but it's a place for recreation, sharing views and ideas, talking about family, marriages and festivals. A heart actually is a social institution in itself and can be called as nerve center of tribal life. ये क्या है? चापड़ा। चापड़ा क्या बोलते हैं? चापड़ा। चापड़ा बहुत क्या चीटा रेड है। और ट्रैवलर्स के लिए ये हाट्स ट्राइबल लाइफ एक्सपीरियंस करने का बेस्ट तरीका है। कहीं लाल चीटे की चटनी मिलती है, कहीं लोकल ब्रांड ऑफ अल्कोहल ताड़ी और सल्फी मिलते हैं, कहीं मुर्गा लड़ाई चल रही होती है और कहीं गौड़ मरिया और पंथी डांस चल रहा होता है। ट्राइबल्स की इन्फेक्शियस एनर्जी, उत्साह और रंग से मानो पूरा माहौल चार्ज अप होता है। This is kind of very interesting bar where chicken is served as chakna, eggs are there as chakna, and ये इन bottles में इसमें है सल्फी महुआ। अच्छा महुआ है, ये महुआ है, दो टाइप्स के होते हैं, महुआ एक सल्फी। So what do you say? Should I try it or not? ठीक है, थोड़ा सा और मुझे निकाल बिल्कुल मत पीना, मैं सही बता रहा हूँ, नशा हो जाएगा। अरे पीने दो ना, क्या हुआ? थोड़े नशा हो जाएगा, मत पीना, भगवान बता दे रहा हूँ। क्या हो जाएगा? नशा हो जाएगा, नशा। ओके, तो बहुत सारी वार्निंग भी मुझे दी जा रही है, लेकिन मैं थोड़ा सा ट्राई थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा मैडम मेरा। वो सेल्फी पिला दे रहा हूँ, रुको रुको। माँ कसम रे, ऐसा कर दिए। अब तुम कैसे करके घर जाओगे? फ्रूट जूस का टेस्ट है इसका, आई डोंट नो, बहुत ही छोटे सा अमाउंट लिया तो आई नो कि कोई अल्कोहल कंटेंट नहीं हो सकता। नहीं ये इसको बोलना। So if you have must try the local variation. चिकन का एक पीस है जो चटनी के जैसे, मुझे नशा तो नहीं हुआ है, but it was definitely बहुत interesting in taste. दिन भर काम करने के बाद यूजुअली सारा गांव इन बाज़ारों में होता है और सबसे इंटरेस्टिंग बात, यहाँ महिलाएं ज़्यादा दुकानें लगाती हैं और खुलकर सेल्फी और ताड़ी का मज़ा भी लेती हैं। हर कोई खुश दिखाई देता है, चाहे लोकल डिशेस का मज़ा ले रहा हो, गाय या भैंसे खरीद रहा हो, और सबसे ज़्यादा खुश मुर्गा लड़ाई में बेट लगाती हुई भीड़ होती है।
अब मैं आपको ले चलती हूँ जगदलपुर टाउन, जहाँ पे माँ दंतेश्वरी का बहुत फेमस मंदिर है। ये है वो पॉइंट, अगर आप जगदलपुर सर्च करेंगे सिटी, ये वाली इमेज आपको ज़रूर मिलेगी। दंतेश्वरी माँ का बहुत ही फेमस मंदिर है, एंड जो दंतेवाड़ा में भी है उसी का एक और मंदिर यहाँ पे है वो, लेकिन अभी वो बंद है, उनकी टाइमिंग है जो खुलता है। लेकिन मुझे आसपास बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज़ मिल गई है, पानी पूरी, क्योंकि हमने आज लंच किया नहीं है, तो आई थिंक कि वो टेस्ट करके देखें कि जगदलपुर बस स्टैंड में कुछ डिफरेंट है या वैसा ही है। जगदलपुर की चाट और पानी पूरी के बिना, जो आज भी देसी इमली से बनाया जाता है, आपकी जगदलपुर टाउन की विजिट अधूरी रहती है। डिफरेंट है ये ज़रूर। जो आलू है उसको गरम गरम डाला जाता है पानी में, एंड आलू की प्रिपरेशन भी लोकल है। PM के अराउंड मैं वापस निकल पड़ी रायपुर के लिए, पर इस सुंदर से रास्ते में बीच बीच में रुकते हुए, पेड़ों के बीच घूमते हुए और साल और सौगौन, जिसकी मैं कल से बात कर रही हूँ, के बीच में टहलते हुए रुके हुए हैं जगदलपुर से थोड़े आगे रास्ते में, एंड ये जो दिख रही है आपको बड़ी सी ये एंट हिल है, चींटियों का घर कितना बड़ा बना है, मेरी हाइट तक पहुंच गया है। कैन यू इमेजिन? की जो लंबे से स्ट्रेट पेड़ दिख रहे हैं आपको, ये है साल के पेड़, विच इज़ वेरी कैरेक्टरिस्टिक वेजिटेशन ऑफ बस्तर रीजन। दंडकारण्य में जो साल और सागौन के पेड़ मिलते हैं। I believe in making every moment of my life count, क्योंकि वो कहते हैं ना, life is not measured by the number of breaths you take, but by the moments that take your breath away. मिलिए एक ऐसे कपल से जिसे नाम दिया है मैंने जय और वीरू, जो मुझे मिले थे ऑन रोड। कपड़े, आँख, नाक, फीचर्स, गाय का गोबर, नदी की मिट्टी और कोयले का पाउडर।